हाय दोस्तों, हम अभी आए हैं खराड़ी टू केशव नगर कनेक्ट करने वाले ब्रिज के पास और आप इसका कंस्ट्रक्शन स्टेज देख सकते हो। ये देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ। बहुत सारे लोगों को लगता है काम बंद हो चुका है, लेकिन ऐसे नहीं है, काम चालू है। ये देखिए, 5-6 कॉलम अभी खड़े हो चुके हैं। देख सकते हो आप, यहाँ पे 2, यहाँ पे इसके पीछे भी है। ये देखिए,